जितने चाहो उतने पैसे अपने बैग में डालो। अरे यार नहीं। ओह माय गॉड। हद है माय यार। गॉड। बस लालच मत करना, ये तो पागलपन है। मुझे और चाहिए। अब जो तुमने पैसे ले लिए, अरे नहीं। जो भी आखिर में गिरेगा वो अपने बैग के पैसे रख सकता है। क्या तुम सच में अरे सीरियस हो? नहीं। मैं अपने डिसीजन पर पछता रहा इन हूँ। सबको ऊपर उठाओ। जिमी। 40,000 उठाकर पछता रहे हो? नहीं। ओह, ठीक है, एक गिर गया। ओ, ये थक गया है। ओ, वो अब 1v1 मुकाबला है। मेरे हाथों में पसीना आ रहा है। हाँ। वो उसे गिराने की कोशिश कर रहा है। मैं नहीं गिरूंगा। मैं नहीं हारूंगा। वो गिर गया। ओह माय गॉड। 10,000 जीतने के लिए कांग्रेस। थैंक यू।